बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची बड़ सूचना नुआ अपडेट बंगोपसागर काली लघुचाप प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना पुणी बढ़ाऊँच बात्या भय 2 दिन पर पुणी बढ़ शीत हाड़भंगा शीत सांग को घन कुहुड़ी एपटे प्रबल वर्षा सतर्क सूचना लघुचाप पर लघुचाप एपटे राज्य को डराऊँच बात्या भय कौन कहूँ पानीपाग संस्था। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपड़ देखुं नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तेज यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज वीडियो रे आम जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बज रखतांतु। तबे शीतरे पुणी आसुछि बात्या पुणी आसुछि आउ एक लघुचाप एकथा आमे कहनु आज्ञा बरम एकथा कहूँ विदेशी पानीपाग संस्था राज्य में सुखिला पाग लगी रही बेले आसंता काली सुधा दक्षिण पूर्व बंगोपसागर सृष्ट हो पारे आउ एक लघुचाप एवं दक्षिण आंडमान सागर एक घूर्णिबलय सक्रिय रही तेरे पानीपाग विभाग आकलन अनुसार आसंता काली सकाळे दक्षिण पूर्व बंगोपसागर लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होई पश्चिम दिगरे श्रीलंका उपकूल को गति करिबो। या प्रभाव में आसंता काली ठारू निकोबर द्वीपपुंज में प्रबल वर्षा आशंका करिछि पानीपाग विभाग। तेरे लघुचाप बात्यार रूप नेब कि नहीं ता परवर्ती मुहूर्त स्पष्ट हो पारिबो किंतु वर्तमान आकलन अनुसार यार सीधा सड़क प्रभाव ओडिशा पर न पड़े भी वर्षा लगी रहिबो। तेबे सुखिला पाग लगी रही बेले आसंता 2 दिन राज्यर किछि स्थान रे प्रबल अति प्रबल वर्षा थिबा बेले किछि स्थान रे स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा सह कुहुड़ी अनुभूत हेब। तेबे आसंता काली मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा कंधमाल कलाहांडी गजपति गंजाम पुरी बलांगीर सोनपुर बौद्ध अनुगुल कटक आदि जिले में मध्यमरू प्रबल वर्षा बस न कुहुड़ी कलबल करिबो। सेहीपरि परदिन गजपति गंजाम कटक ढेंकानाल बलांगीर बौद्ध अनुगुल कोरापुट रायगड़ा नवरंगपुर मालकानगिरी स्वल्परू मध्यम धरणर कुहुड़ी देखा सह किछि जिले में वर्षा हेब। तेज आगामी 2 दिन जाए रात्र स्वाभाविक तापमात्रा रे कौनसी परिवर्तन हेबाकु नथिबा बेले परे धीरे धीरे 2 ରୁ 4 डिग्री जाए पारद खसिबार संभावना रही एवं पुणी शीत बढ़िबो। तेबे एथला बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आगकू नुआ अपडेट पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत रहिली जय जगन्नाथ।